मेरी वीडियो डायरेक्ट पाने के लिए सब्सक्राइब ऑप्शन पर क्लिक करें और मेरे साथ अपडेट रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे चैनल में। और आज अल्फाबेटिकल वर्ड जो मैं बताने जा रहा हूं उसका नाम है ये। तो दोस्तों ये W कुछ ही बचे हैं, WXYZ। दोस्तों ये जल्दी से सीरीज खत्म हो जाएगी और आप लोगों का जो रेस्पॉन्स मिल रहा है बहुत ही शानदार। इसके लिए एक बार तहे दिल से मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूं। और वैसे कुछ इनके बारे में आपको बता दूं, W नाम वालों के बारे में, तो रौबदार लोगों की श्रेणी में ये आते हैं। और इस प्रकार का इनका नेचर और इन प्रकार का इनका अपने समाज में रुतबा और रवैया रहता है कि मतलब हर जगह इनकी एक तरह से, चाहे तो आप इनका सिक्का चलना बोल सकते हैं या एक तरह से इनकी दादागिरी चलना बोल सकते हैं। ये एक कला इनके अंदर होती है। क्या है इनकी पूरी जानकारी, आइए देखते हैं। सबसे पहले स्वभाव दोस्तों इनका बहुत ही अलग किस्म का और बहुत गजब है। जो काम या जो बात इन्होंने ठान ली उसको वो पूरा करके रहेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। और मन को भाने वाला काम ही ये लोग करेंगे। जो चीज प्राप्त करने की एक बार सोच लेते हैं उसको प्राप्त करके रहते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अपने दम पर। हालांकि अक्सर नखरे करते देखे गए हैं ये, किसी भी काम को लेकर या किसी भी चीज को लेकर नखरे रहते हैं और चीजों को पसंद करते समय ये बहुत चूजी होते हैं। और आप देखेंगे इनके आसपास ऐसा वातावरण माहौल क्रिएट मिलेगा आपको, जिसको ये पसंद करते हैं या जो लोग इनको पसंद करते हैं ना, ये उन्हीं के आसपास रहते हैं। यानी ये उनको भी पसंद करते हैं। इनको नापसंद करने वाले लोग, इनको सख्त नापसंद है, उनसे किसी प्रकार का कोई व्यवहार ये रखना भी नहीं चाहते हैं। हालांकि स्वभाव से नर्म होते हैं लेकिन अंदर से ये और बाहर से भी कभी कभी ऐसा सख्त रूप धारण करते हैं कि हम समझ नहीं पाते हैं कि एक्चुअल में इनके दिल में चल क्या रहा है। स्वभाव जो है और जो इनकी अदाएं हैं उसके अंदर आपको लगेगा फुर्तीलापन, साहसी होते हैं। जिद भी इनके अंदर ऐसी होती है और कभी कभी तो ये जिद इस प्रकार का रूप ले लेती है, सामने वालों को या तो ऐसा भ्रम होता है या वाकई में ऐसी सच्चाई होती है कि ये कहीं ना कहीं से अपने को घमंडी प्रतीत होते हैं। इनमें एक ईगो होता है, अब वो इनके पद के प्रति हो या कोई और कारण हो, लेकिन उसके बाद ये अपने ऊपर किसी को समझेंगे नहीं। ये एक बहुत बड़ी चीज इनके अंदर होती है। अवगुण किसी भी प्रकार से इनको माना जा सकता है, लेकिन अपना सिक्का जो होता है वो इनको चलाना ज्यादा अच्छा लगता है कि जो बात होगी वो इन्हीं के पक्ष की होगी, दूसरा कोई बात इसके अंदर रख नहीं पाएगा। तो ये था दोस्तों इनका स्वभाव। आइए जानते हैं इनके करियर के बारे में। करियर की बात करें दोस्तों तो रोमांचक कार्य करने में इनको बहुत रुचि होती है। यानी ऐसा छोटा मोटा काम इनको पसंद नहीं आएगा जिसमें कोई थ्रिल नहीं हो, एडवेंचर नहीं हो, उसको ये अपने हाथ में भी नहीं लेंगे। हिमालय की ऊंचाई से लेके समुद्र की गहराई तक कैसा भी किसी भी प्रकार का काम हो वो ये कर सकते हैं। बल्कि ये तो चुनते ही इस प्रकार के चुनौतीपूर्ण काम है जो आसानी से हो नहीं किसी से। ऐसे कामों में इन्हीं की जरूरत पड़नी चाहिए, तब जाके ये अपना हुनर अपना जलवा दिखाते हैं। ऐसा जुनून इन लोगों के अंदर होता है। पुलिस, IAS, सिविल और एडमिनिस्ट्रेशन और इससे संबंधित जितने भी रोजगार हैं या इससे संबंधित जितने भी करियर हैं उनमें ये अपना करियर बनाते हैं, क्योंकि ये सारे काम कहीं ना कहीं एक चैलेंजेस लिए हुए होते हैं और यही काम इनको करना पसंद आता है। अपना ज्ञान बढ़ाने के लिए और अपनी नॉलेज बढ़ाने के लिए ये हमेशा ज्ञानी लोगों को चुनते हैं और उन्हीं के पास बैठते हैं, उन्हीं के आसपास रहते हैं ताकि इनको ज्ञान बढ़ता रहे। और अपने आसपास ऐसा अनुकूल माहौल होने की वजह से ये एक ऐसी ऊंचाई तक पहुंचते हैं जहां सबका पहुंचना शायद संभव नहीं हो पाता है। स्वभाव इनका लीडर जैसा होता है, लोग इनके पीछे चलते हैं, कारवां बनता चला जाता है। इस तरह का ये जुनून और इस तरह की इनके अंदर एक लीडरशिप होती है जिसकी वजह से यानी आसपास इनके कारवां देखा जाएगा कि हाँ इतने सारे लोग इनके आसपास मौजूद हैं। और उसी वजह से कहीं ना कहीं सफलता प्राप्त करने में इनको कोई कठिनाई नहीं आती है, बल्कि सफल होते चले जाते हैं। आइए जानते हैं इनके प्यार के बारे में। दोस्तों नाना करते भी ये कई बार प्यार में पड़ ही जाते हैं। हालांकि प्यार के प्रति इनका उतना अट्रैक्शन नहीं है या उतनी चाहत इनके अंदर नहीं होती है कि जो जुनून वाली बात होती है। एक एवरेज
बस काम चल जाए, फैमिली आगे बढ़ जाए और अपने जो बाकी एक जिम्मेदारियों वाले काम है वो निप जाए, उतना ही इनको अपने जीवन में प्यार की ज़रूरत है। हाँ, हालांकि सेक्स के प्रति जो है इनके अंदर उतना विशेष आकर्षण ये नहीं दिखाएंगे या नहीं होता है कि अपन कह सके कि ये आदमी इसके चक्कर में बहुत ज़्यादा है। परिवार से भी जितनी ज़रूरत होगी उतनी ही बात करेंगे, फालतू की बातें करना इन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं होता। लेकिन इतनी सारी ये थोड़ी अलग बातें होने के बाद भी इनको जो हमसफ़र मिलता है वो इतना शानदार होता है कि वो हर बात को मैनेज करके चलता है। शादीशुदा लाइफ एवरेज रहती है और बहुत मतलब इस जो इनका हमसफ़र होता है इसी की वजह से ये लाइफ बहुत अच्छी मैनेज हो जाती है। अपने आप में मस्त रहना इनको बहुत अच्छा लगता है और इनको जो प्यार और हमदर्दी दिखाते हैं उनसे ये कोई खास अट्रैक्ट नहीं होते हैं, बल्कि ऐसा समझते हैं कि लोग कहीं ना कहीं दिखावा कर रहे हैं, इसलिए उनसे ज़्यादा अटैचमेंट इनका नहीं हो पाता है। कहीं ना कहीं इन्हीं सब बातों की वजह से शादी के पहले ये एक असफल प्रेमी साबित होते हैं। अब सब लोग ऐसे हो असफल प्रेमी मैं नहीं कहूँगा यहाँ पर, क्योंकि 80 से 90% तक बातें ही सच होने की हम बातें करते हैं हर बार हर वीडियो में। लेकिन ऐसा ज़्यादातर लोगों के साथ होता है क्योंकि वो अलग किस्म के लोग हैं और अलग कामों के लिए बने हैं, जो मैंने आपको बता दिया। इनका टारगेट इस तरह का रहता है, तो कहीं ना कहीं झुकाव थोड़ा प्यार की तरफ कम और अपने जुनून और अपने देश प्रेमी और सेवा भाव या एक करियर में जो ऊंचा बढ़ना होता है उसकी तरफ इनका ज्यादा रहता है। तो ये था दोस्तों इनका प्यार के बारे में। अब आइए बाकी जानते हैं इनके कुछ गुणों के बारे में। पहला गुण है दोस्तों, ऐसा कोई कार्य नहीं है इनके पास में या इनकी लिस्ट में जिसको ये कर नहीं पाए। कैसा भी प्रोजेक्ट हो, कितना भी टफ हो, उसको ये कर ही लेंगे। हर चीज को एक टास्क, एक एडवेंचर, एक जुनून समझ के काम करते हैं, उसको हर हाल में पूरा करना है, ऐसा इनका प्लान रहता है। इसलिए जब इनका बुढ़ापा आता है तो उस समय पे इनको जरा तकलीफ होती है, क्योंकि जो लाइफ इन्होंने जवानी में जी है एडवेंचर वाली, वो अब बुढ़ापे में उम्र के अनुसार वो सारे काम वो कर नहीं पाते। इसलिए उनको मन में खींच रहती है कि यार जो लाइफ मैंने जवानी में जी वो अब नहीं पूरी ढंग से हो पा रही है। तो ये कारण होता है। हालांकि फैमिली की तरफ से इनको कोई खास प्रॉब्लम नहीं होती है। स्वभाव थोड़ा सा गड़बड़ हो जाए तो बात अलग है, बाकी एकदम शानदार इनका सब रहता है और इस एडवेंचर की वजह से ही अपने जीवन में सफलता भी प्राप्त करते हैं। दूसरा गुण, दूसरों की जिंदगी में इनको दखल देना बिल्कुल भी पसंद नहीं है और कोई इनकी जिंदगी में दखल दे ये भी बिल्कुल पसंद नहीं है। अपने काम से काम रखते हैं और कहीं ना कहीं ये गुण इनको जीवन में आगे लेके जाता है, क्योंकि जो अपने काम से काम रखता है वाकई में उसे प्रॉब्लम कम आती है और सफलताएं उसको ज़्यादा मिलती है। तीसरा फायदा, तीसरा गुण, पैसे को अपने जीवन के अंदर काफी महत्व देते हैं। यानी कई बार तो ऐसी स्थिति आती है कि जब चीजें चूज करनी पड़ती है तो किसे महत्व दे, तो उस समय भी ये पैसे को ही चुनते हैं और इसी की वजह से रुतबा इनको हासिल होता है। जीवन के अंदर आगे सफलता मिली चली जाती है, क्योंकि जिसके पास सबसे ज्यादा पैसा है उसी के पास सबसे ज्यादा पावर, पोजीशन, रुतबा, वैल्यू, स्टेटस सब कुछ है। ऐसा आज के जमाने में हो चली है ये बात। तो इस तरह से ये भी एक अपनी जगह पे ये बात है। चौथा और लास्ट गुण, अड़ियल रवैया देखा गया इनका हर काम के प्रति जब ये इस तरह का होता है। इस वजह से लोग जो है इनके आसपास में कम ही नजर आएंगे, लेकिन फिर भी ये लोग सफल होते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं जो इनके अंदर एक जुनून, एक जो लीडरशिप का गुण है, उसकी वजह से लोग चाहे साथ हो ना हो, सफल पैसा और सफल कैरियर इनका ये बन के रहेगा। रुतबा वगैरह इसी वजह से इनके पास में सब कुछ होता है। तो दोस्तों ये थी अल्फाबेटिकल डब्ल्यू की जानकारी, और आगे कुछ एक शब्द और बचे उनकी जानकारी आपको मिल जाएगी। और अभी तक जो मेरे चैनल को आप रिस्पॉन्स दे रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद तहे दिल से। तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट प्लीज ये सिलसिला जारी रखिएगा। थैंक यू वेरी मच। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में।